हेलो गाइस, और आज हम लोग खेलने वाले ग्रैनी चैप्टर 2। हम पिछली दफा हेलीकॉप्टर स्टेप नहीं, ये मेरी पहली वीडियो। ये क्या बोल रही है? मैंने देखी लगा, मैं उसका ही बता रहा हूँ। हम थोड़ा इधर उधर निकलते हैं। हाँ, तो अभी हम स्टार्ट करते हैं। हम हेलीकॉप्टर स्टेप करने, सीधी सीधी बात है, साफ साफ बात है। मुझे वही पसंद है और मैं वही करूँगा। ये इजी मोड है, क्योंकि नॉर्मल खेला नहीं जाता, तो अभी मैं इजी खेलने आ रहा हूँ। इसमें मैंने रन पर दोनों रखे हैं, तो दोनों आते मुझे मारेंगे मिलते। मैं यहाँ पे ही सबसे पहले यहीं नीचे ही सामान चेक करूँ, कहीं और चेक करने का फायदा नहीं है। ये तो सारा ऑक्टोबस की मैं पॉप तो बस मारूं, ऑक्टोबस की पॉप तो बस मारो बस से। अब मैं नहीं, ये तो चिरांदी है, पहले ही आ गया। ये चिरांदी है, गलत बात है। ट्रेन पर निकल लो यहाँ से, ये चिरांदी है, बता रहा हूँ। मेरा दिमाग घूम जाएगा, चले जाओ यहाँ से। आतो आतो हाँ यार, गाइस देखे चिरांदी चलते ही है क्यों। ये ट्रेन पर और अब गाइस हम भी जाते हैं। चलो, ट्रेन पर तो नीचे ही है, हम यहाँ सब चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर तो मिल जाए तो सही काम हो जाएगा ना। मुझे सबसे पहले ढूंढनी है स्तंदन, वो मेन चीज़ है इस पूरे गेम की, और उसके का चांसेस कहाँ हो सकते हो। ये ये जैसे यार, मैं मर भी गया एक दफा ऐसी। अरे अब किस्मत चली हुई है। डे 2, इतनी जल्दी डे 2 आ गया, वाह वाह। वैसे गाइस इस बात आप मत भूल जाना, डेविल गेमिंग को सब्सक्राइब करना मत भूलना, तो हमसे सीन हो जाएगा वरना। डेविल गेमिंग तो जिसने सब्सक्राइब करना वो भूल जा, उसकी तो रेड लग गए हो। मजाक कर रही हूँ, किसी नहीं लगी। तो यहाँ पे तो नीला ड्रैनी स्तंदन बहुत सही बेटे, बहुत सही। अब तो ये दोनों गए। अब गाइस अब ये दोनों बच सकते हैं ना ना ना। मैं एकदम तेजी से फ्लैश की स्पीड से स्केप करना लूँ। ये दो रेनी तो आ गई, बनने दे ले। उसे पता चल जाता अब कोई फायदा नहीं है। अरे यार, मैंने ट्रिक देखी थी, उसे हवा में उड़ानी थी, वो ट्रिक मैं नहीं कर पाया। बाद में कभी आप तो भी बताऊंगा। उससे साथ से ड्रेनी परमानेंट मर है, फिर ड्रेनी आएगी ही नहीं, है ना। सही चीज़ है वैसे, परमानेंट मर जाएगी। ये लो, इसकी मुंडी हिल ली। ये ड्रेन का तो बता रही है, तो मता मता बुढ़ाऊ मता। यहाँ ये स्तंदन लेते रहते हैं, ये मार देगा। रेनबा तो इसने बहुत ताना था, पर रेनबा मानती नहीं। आया आखिर था यहाँ पे, और आने का नतीजा भी इन्हें दिखता। यहाँ पे आए और मरे 2 लोग। और यहाँ पे रेंज गाइस मैं खोल देता हूँ, और उस पिद्दी तो मार ही देता हूँ हाथों हाथ। हाँ, पिद्दी मर जाएगा इजीली, स्तंदन की जरूरत नहीं पड़ेगी पिद्दी तो मारने के लिए। पिद्दी का हम पिद्दा बना दें, पिद्दी का पिद्दा। अब मैं जाना वाला हूँ यहाँ पे, और पिद्दी तो मारते हैं। पिद्दी ये नेट आ गया आपका। अब आपको पुश नहीं करना इसे,
फेंक दो। वो उसके खाल में जाती है, इस तरह से वो मर गया। तो गाइस थोड़ी पिद्दी तो मार दो, ऊपर मत देखना, बता कभी मत देख लेना ऊपर, पिद्दी तो मार दे। मैं अभी ये लेते चलता हूँ ऊपर, ये गंदी गंदी सारा काम करना है ताकि ज़्यादा लंबी वीडियो ना बने। पिछली बार मैंने आधे घंटे की वीडियो बनाई, इस बार छोटी थोड़ी बनानी है। आधे घंटे की वीडियो तो ही नहीं देखना वाला, वो बता आप लोग कैसा। रैनी आ गई, रैनी आ गई। रैनी इससे पहले हमें मारा, हम रैनी तो मार देते। आजा रैनी आजा, तू मर जा मेरे हाथों से, आजा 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 मेरे हाथों से, आजा आजा आजा। ये देखो कैसा उड़ा, दीवार छत पे से लगते वापस आ गई। ग्रैंडपा पागल बुड्ढे, बुड्ढे आजा आजा, बुड्ढे तेरी बीवी मार दी मैंने। बुड्ढे ओ बुड्ढे ओ बुड्ढे ओ बुड्ढे, तो ज्यादा बोल लो। ओ बोड़ा बोड़ा बोड़ा, इस टीम में भैंस को मारूं? नहीं नहीं गाइस, इसे फालतू में क्यों मारना, इससे अच्छा अपन चलते बाद में से मिल देने, अच्छा है ना ये ज्यादा, अपना तो तमीज़ ही हो, फालतू में मारेंगे और भी होगा। ये मैंने खोल दिया, अब इसे फेंक दो। ये तो खाली है, बातें सारी चीजें चैतन्य कहाँ पे क्या चीज है। यहाँ एक पीस ऑफ पिक्चर मिलती है, स्पार्कलर, यहाँ पे तो भी नहीं। और ये मैंने खोल दिया। ग्रैंडपा दो सो रहे, तो समझे मुझे सोते ग्रैंडपा तो मारना, ग्रैंडपा सो रहा हूँ ना, उसको ग्रैंडपा तो मार दो। और नींद में झटका मिल जाएगा ग्रैंडपा, एक अच्छा साग खाब देख रहे होंगे, और भाई हो जाएगा ग्रैंडपा के साथ है, यूं तरंग लगा। अरे यार गाइस कोई मिल ही नहीं रहा मुझे, जैसा मैं मारूं। अब मैं यहाँ भी चेक करूँ, यहाँ भी एक पीस ऑफ पिक्चर मिल चुका है मुझे, यहाँ पे भी नहीं है, यहाँ पे तो भी नहीं, आधी जगह तो सही नहीं। ये गैसोलीन यहाँ पर तो भी नहीं, ये मैंने यहाँ भी चेक कर, सिर्फ मुझे यहाँ से मिला है गैसोलीन और मीट। सीरियसली ये ले रनबा, हमसे पंगा अब मचेगा दंगा, हैं लेगा आपसे पंगा, मचा दूंगा मैं दंगा। ये दोनों अब साथ में है ना, दोनों तो जब साथ में आ रहा है जब अलग ही मजा आता है। ओह मैं जब से वहां दूंगा, ये यहाँ पे तेरी संदन। हाँ अब मैं ये पीस ऑफ पिक्चर ले जाता हूँ ताकि लगा सकूँ। जल्दी भागो भागो भागो, यहाँ पे आए, यहाँ चेक कर लो क्या क्रोबार, भाई सही काम हो गया। ये मैंने एक पीस ऑफ पिक्चर, बहुत ही नहीं चाहिए। अभी कौन कौन सी जाए रहेगा मुझे देखना चीज़ होगा। हाँ एक जा से याद है, अभी वहाँ जल्दी जाता हूँ और एक पीस ऑफ पिक्चर और मिल जाए ना तो सही काम।
यहाँ पे मुझे जाना है, यहाँ मैं भूलता। ये आए यहाँ, हेलीकॉप्टर टी लग रही है मुझे गाइस। ये था हेलीकॉप्टर, इनकी पकता था हम तो हेलीकॉप्टर की मिल जाएगी। अभी अभी और कौन सी जाए देखने चले, मैंने सारी जाए देख ली, अब क्या करूं? अरे यार ये तो जलस ही नहीं हो गया। हाँ वो मैं ट्रोवर लाना तो भूल गया, ट्रोवर से ही तो इतना देखे ना, मैं भुलक करूँ भुलक कर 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 ये रहा ट्रोवर। आप पता क्या करना वाला ट्रोवर को यहीं से ही फेंक दूंगा ताकि ड्रेनी भी आ जाए। रुको पहले से तक तो इससे ड्रेनी आ रही है, वरना ट्रोवर भी फेंक दूंगा। हेलो बुड्डी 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 बुड्डी, इससे नहीं आ रही, ट्रोवर भी फेंकते हैं अपन। ये गया ट्रोवर बहती। ओ आ गई इसमें बुड्डी भी आ गई। बढ़िया मुँह, ये तो पान मसाला खाती ही है, तभी मैंने इसका मुंह पे मारा, उससे कभी भी नहीं गई। ये गाइस ये आप भी करना, इटी अपन तो ये आदत छुड़वानी पड़ेगी, वरना ड्रेनी दुकान सारे चले आएंगे और ये बहुत गलत चीज़ है। वरना ड्रेनी चैप्टर 1 में अपन तो खाएंगे थे, तो साथ वो यूं ही अपन तो सारा है ना बिना पकाए वाला, यूं ही सीधा अपना मुंह नोच ले दिया अपने दांतों से, है ना, फिर कैसे तर पाएगी? तो जरूर मारना इसके दांतों पे, ताकि इसके दांत भी टूट जाए और आदत भी चली से, दोनों काम होता है। सही है, अब से याद रखना आप लोग। और ये यार ड्रेन पर नहीं आ रहा, मैं जा रहा हूँ फिर तो, ऐसी मुझे नहीं चाहिए ये दो। अब ट्रोवर ही नहीं उठेगा, नहीं ट्रोवर तो भी पता नहीं क्या है, हटले। अरे यार अब क्या करूं, ये क्या हो गया? ओ ये आ गया, मर ले तू मर पहले। अब क्या करेंगे? अब तो अपना सीन हो गया होगा। मैं तो तरीका ढूंढता हूँ, उसके बाद ही आपको मिलता हूँ गाइस। मुझे ये है ना हट गया था, तो मैंने इसे वापस गिराया और अब मैंने ड्रेनी तो लिटा दिया है, तो मैं ट्रोवर तो ले लेता हूँ हाथ में। मेरा सच्ची में मैं कब से ढूंढ रहा हूँ तो यार, तो इसी तरीके से खुल जाए, मतलब मैं ट्रोवर ले पाऊँ। इतनी देर बाद ये गाइस कर पाऊँ मैं, हाँ दिमाग घूम जाता है। मैं अभी बस ये मोबाइल पटकना आ रहा था दीवार पे। ग्रैंडपा, ओ मुझे एक चीज पता है, शायद से इससे ग्रैंडपा आ गया। हेलो याद क्यों नहीं रहा ग्रैंडपा? साले इस गाने में तू नाचता है, ऐसा धंधिया ना। ये देखो साला कहाँ है, क्या कर रहा था वहाँ बाथरूम में? उसका पान मसाला खा रहा था। साले तेरा मैं मुंह ऐसा तोड़ूंगा। तो ऐसा हम जाते हैं और ले जाते हैं ट्रोवर बार, चॉकलेट बार, ट्रोवर बात से बार। अब बस मुझे एक और दफा नहीं मरना, वरना सीन हो जाएगा। वो एक और पीस ऑफ पिक्चर ही है मैं दर्दा, तो ये क्या सीन जल्दी। अब मुझे वेपन
नहीं वेपन थी नहीं यार, तो और मिला। सेफ की सही है। सेफ में मैं जो ये जाके देखता हूँ। सेफ तो अच्छा दे दियो। 13 प्लेयर बहुत सही, ये बहुत अच्छी चीज़ है। जो चढ़ गया मेरा। क्या सब मैंने आवाज कर दी है, ट्रेनिंग कहीं से भी आएगी मैं तो उसे मार दूंगा। ट्रेन पर जिंदा हो चुका है, ट्रेन ही तो हो चुकी है। मेरे स्तन की गोली का काम आ रही है। ट्रेनिंग गई। अब मैं मार पाऊंगा इस बुढ़िया तो। वीडियो तो चल गया ना, मुझे ऐसा लगा रिकॉर्डिंग बंद हो गई, वीडियो रिकॉर्ड बंद हो गया मुझे अचानक से ऐसा लगा। तू भी निकल। आई सी यू तो बच्चे, सी यू आई सी यू मी क्या बोल दिया मैं क्या बोलना ट्राई कर रहा हूँ उसे क्या नहीं बोला। वैसे क्या मतलब मैं क्या बात कहता रहा हूँ, आई डोंट नो। मैं फनी वीडियो ज़्यादातर बनाना ट्राई करता हूँ। 20 वॉइस हुक्ती तरह भैंस की पुल अड्डले चाहिए दिला था मैं डरता था आपसे तो क्या हो गए हो मुझे लगा ट्रेनिंग हो गई छत से भाई, मैंने एक्सरसाइज कर ली। अब मुझे लानी है स्तन फुल स्पीड से, मैं तो जा रहा हूँ स्तन लेने। ये मैं आ गया नीचे वाले फ्लोर पे, और अब कहाँ स्तन यहाँ दे रही थी मैंने। चलो यहीं से चल लो। रैनी ट्रैप बहुत लगा दिए यार, मैंने तो बोलना पड़ा रैनी ट्रैप कम करो, मैं आज तक तो ज़्यादा फंस रहा हूँ। तो अब मैं जाते हैं ये मुझे मैं अभी शूट करना लगा। वो पहले स्कंदर ने अमल लिया ये मैंने कहा। वैसे आप देखना फ्रेंड तो जिसको बता वो कमेंट में लिखे और जिसको नहीं लिखना बोले और ये पर आप तो उसके हस्बैंड से मिलवा दो। ये रन पाना बंद कर देना था, ये देख लो। अरे यार ये क्या है, मैं अभी ग्रैनी रन पाता हूँ मारता हूँ पहले। गाइस अब ग्रैनी आ चुकी है और इस तमू पे मैंने दे दिया। तो मैंने गाइस हेडशॉट मारा, पट्टे से हेडशॉट। आपने दाना होता तो ये डायलॉग सुना ही होगा, पट्टे से हेडशॉट। अरे यार ये दे दे मुझे, ये दे दिया। बात पर बड़े अच्छे हो। अभी जल्दी भागो फुल स्पीड से भागो। ये पीस ऑफ पिक्चर है तोड़ा गया, पीस ऑफ पेंटिंग पिक्चर जो भी बोलो, कंफ्यूज रहता हूँ मैं तो। चलो भाई हम इससे बस एस्केप करने वाला है। अरे यार 20 मिनट की वीडियो बन दी, पता भी नहीं चला, आधा घंटा होने वाला है। जल्दी से
अब मुझे क्या चाहिए देखता हूँ। अरे फोर्टन, ये ग्लास फ्यूज था मुझे पता है, डस्ट टेप था पता है, फ्यूल का पता। गाइस मुझे हर चीज तो पता है, कौन सी चीज कहाँ है। मैं तो चला भाई, मैं तो स्केप, अब मेरा हो गया गाइस, मेरा स्केप तो हो गया। आज हम हेलीकॉप्टर स्केप कर रहे हैं। आज मैं आपको अपने दोस्त का चैनल बताता हूँ, उसे सब्सक्राइब कर लेना, बता रही हूँ। उसके चैनल का मैं नाम बताऊंगा तो उसके चैनल का नाम है नो गेमिंग और मेरे चैनल का नाम है डेविल गेमिंग। नाम आप बताना किसका अच्छा, मेरा या उसका। अरे यार कोई कितनी लोग, हेलो रंपा आ जाओ, तुम्हें मरना है आज मेरे हाथों से, शॉर्ट से। ये गाइस आ गई और चले भी गई, रेनी आते चले भी गई, पर ओ ग्रैंडपा, ये ग्रैंडपा यार आते ही नहीं है। ये मैंने उनका हेलो ग्रैंडपा, मुझे लग रहा है ये धक्का देगा मुझे। नहीं आ रहा, अरे नहीं, रनिंग गायब होता तो मसला कर रही हूँ मैं। यहाँ पे नहीं है, मैं इसे रिलोड कर लेता हूँ। अब वापस चलो, नहीं ट्रेन पर तो मुझे कहीं नहीं दिखता। चलो गाइस हम चलते हैं। तो लग रहा है ट्रेन पर ट्रेन पर झटके से यार मारते हैं ना, वो बहुत गंदा फील होता है। मैं ये तमलीद करता है, ये बहुत लंबा। गैस तो मैंने ये तमलीद कर दिया और मेरा हाथ पे ये फोड़ दिया। आप तो जितनी रही हो अब देखिए, जल्दी से तो ना ये मैं वापस रिलोड कर लूँ एमो। जात को कैसे ये पंक्ति जाती है। अब मुझे लगा लास्ट ग्रैंडपा तू मल्ले पहले, ये कैसे रायता फैलता है ऐसा लग रहा है। तो मरा भी जैसे रायता फैलाते मरा है। फैला इंसान फैला, वहाँ बुढ़ाओ। ओए ग्रैनी भी आ गई, ग्रैनी तू मरेगी। अब मुझे चाहिए ग्लास फ्यूज, जो कहाँ है मैं जानता हूँ, मुझे पता है। ये रहा ग्लास, हाँ ये रहा, टॉयलेट में ही तो है ना, बाहर क्यों नहीं है। और बाकी दोनों चीजें ऊपर ही तो हमारा स्टेप हो गया, स्टेप कंप्लीट। चलो भाई फुल स्पीड से मैं तो अब जाने वाला हूँ। इसे मैंने सोचा यहाँ, और अब मेरी एक चीज़ है यहाँ हेली, तो गाइस मैं एक चीज़ जानती हूँ, हेलीकॉप्टर की मैं नहीं कहाँ रखी है। ओह मैं डर यार ये। अब आखिरी चीज देखिए, गैसोलीन जो तो है यहाँ पे। चलो अब ये एस्केप हो गया अपना। मैं थोड़ा आपको उतरते मिलता हूँ किधर। हाँ गाइस हम वापस आ चुके हैं। मैं आपके सामने सब कुछ उतरना चाहता था, तभी मैंने ये कर लिया। और ये देखो आपके सामने मैंने खोला है और ये दरवाजा बंद है, तो मैं ये यहाँ से चला। सोचो बस सोचो, आप
खोलते रहो, मैं जब तक पहले गैसोलीन खाओ और इसे गाइस अपन दत्ते तो भूल ही गए। दत्ते, हाँ दत्ते मुझे याद है, मैं जल्दी से ले लूँ। दत्ते तो पहले पेट्रोल डालते हैं, ये गंदा और बाय हैव अ गुड टाइम। अभी दत्ते हेलीकॉप्टर की तो है ही, दत्ते में काफी चीजें भी चाहिए। गैस मैं रिस्क नहीं ले रहा हूँ, ट्रेन पर यही हूँ, ट्रेन पर पूरा, ट्रेन पर पूरा गोली गोली, पता है गोली ने मार दिया यार, हमारा स्केप होने वाला था गाइस। मैं जैसे तैसे करता हूँ, इतना तो करना। एड आई हेट एड हट, इन एड से क्या मिलता है यार? गेमर्स तो देखने नहीं वाले, ये हटा दो ना। देख अब मसला हो गया, इन्होंने और मुझे मारा तो मैं गया। जल्दी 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 भागो भागो, पुलिस पीछे है क्या, भागो। ये देखो नहीं, मैं वापस मर गया। अब मैं आपको शॉटगन लेने के बाद ही मिलता हूँ। गाइस मेरा डे 5 चल रहा है, अब मेरा लास्ट दिन ही है। अगर अब मैं कुछ भी नहीं कर पाया तो मैं हार जाऊँ। वहाँ ये बहुत गलत सीन है, जल्दी आओ ना तुम दोनों, मैंने एक जगह पे फंसा दिया था ताकि ये मैं ना आ जाऊँ ऊपर। ये देखो दोनों तो मैंने मार दिया और डरते मुझे पता है क्या, अब मैंने आना ही नहीं है इनके हाथ में, मैं अभी हाँ गाइस हो गया भाई। ये मैंने डट्टे लाया, वैसे ये मुझे समझ में नहीं आता ये क्या लोग जीते भैंस की डट्टे से ये जोड़ दिया। इंजीनियर जोड़ फिर क्या कर रहे हैं भाई, डट्टे लेते भेज दो, सारी चीज़ें जोड़ दो। हाँ तब तक मैं तो ये भाई यूट्यूब चैनल बंद कर देता हूँ, है ना। चलो गाइस ये वीडियो तो कंप्लीट हो चुकी है, बस अच्छी सा सीन अपडेट तो मैं आपको कुछ बता दूँ, नहीं तो आप भूल भी दो जो है अब इनके बस में कुछ भी नहीं है। हाथ से नीचे से तो पकड़ना साला देख लो, मंदे पहले दिन पे मैंने स्केप करा, ये 5-7 दिन नहीं है, ये थूम भी नहीं है, मैंने पहले दिन पे स्केप करा है। द एंड तो ये ऐसे बोलते हैं जैसे पता नहीं कौन सी बड़ी